तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं वाटर टेक का 8 लीटर प्लस, जिसमें 2 साल का वारंटी रहता है गाइज। 10 लीटर टैंक कैपेसिटी रहता है गाइज, जिसका MRP 1722 रहता है गाइज। ये 8 लीटर मिनिमम है गाइज। और उसके बाद आप देख सकते हैं, ये देखिए अभी आपको खोल दिया, अनबॉक्सिंग कर दी। ये देखिए ये है वाटर टेक का टैंक सिंगल प्लस गाइज, 8 लीटर का है, जिसका 10 लीटर टैंक कैपेसिटी है। ये इसका कवर गाइज। इसमें गाइज ये देखिए बैच नंबर अभी इसका लिखा है। ये पाइप इसके साथ आता है, हालांकि आपको अलग से एक पाइप लेना पड़ेगा 3 पार्ट का। ये इसका ढक्कन है गाइज, इसमें सब कुछ लिखा है। ये फ्लश बहुत बेहतरीन है, डबल से बेहतर है, सिंगल ज़्यादा चलता है। ये देखिए सारा अंदर में पार्ट्स है गाइज। 2 साल का वारंटी रहता है, होम वारंटी रहता है। एक भी दिक्कत होगा आपके घर पे इस कंपनी का आदमी आएगा। टोल फ्री नंबर उसमें दिया रहता है कार्टून पे गाइज। 1722 रहता है। हर दुकान में 10 से 15% आपको कम कर देगा गाइज। बहुत बेहतरीन फ्लश है।